العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون محترم صدر الإجلاس شیخ صلاح الدین مقبول مدنی حفظہ اللہ استاد محترم شیخ اصغر امام مہدی السلفی المدنی حفظہ اللہ امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند فاضل گرامی شیخ محمد ہارون سنابری حفظہ اللہ ناظم عمومی مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند فضیلت الشیخ شیر خان جمیل احمد عمری حفظہ اللہ نائب ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث برطانیہ فاضل علماء کرام اسلامی دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں اور ساتھیوں اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور کائنات کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد آج کی گفتگو کا جو عنوان ہے قومی یکجہتی میں مدارس اسلامیہ کا کردار. مدارس کیا ہیں اور قومی یکجہتی کیا ہے اور اس قومی یکجہتی کے فروغ میں ہمارے مدارس کا اور مدارس سے جڑے ہوئے اس کے فارغین علماء کا مدرسین کا اور اساتذہ کا کردار کیا ہے. مدرسہ وہ جگہ ہے جسے دین کی تعلیم کے لیے مخصوص کیا جاتا ہے، چاہے وہ مسجد کے کسی حجرے میں ہو یا مسجد کے باہر کسی مخصوص جگہ کو مدرسے کے لیے دینی تعلیم کے لیے خاص کیا گیا ہو. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے رسالت سے لے کر آج تک دینی تعلیم کا یہ سلسلہ مدرسے کی شکل میں اور اس طرح کی درسگاہوں کی شکل میں مکہ اور مدینہ سے لے کر کے دنیا کے تمام گوشے میں موجود رہا اور آج بھی موجود ہے. اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور میں چاہے دار ارقم کا وہ حجرہ ہو جہاں صحابہ کرام کو دین کی تعلیم دی جاتی تھی یا مدینہ منورہ میں مدنی دور میں صفہ کے چبوترے پر مسجد نبوی کی وہ درسگاہ ہو جہاں سے بے شمار صحابہ کرام نے اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی درسگاہ نبوت سے فیضیابی حاصل کی تھی اور وہاں سے فارغ ہوئے تھے، دین کی تعلیم پائی تھی. یا اسی طریقے سے امتداد زمانہ کے ساتھ کائنات کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد کے بعد خلافت راشدہ کے زمانے میں مکاتیب کے نام سے یا کتاتیب اسلامیہ کے نام سے جانے جانے والی اور مانی جانے والی وہ درسگاہیں ہوں جہاں کبھی قرآن قرآن کی تعلیم بچوں کو دیا کرتے تھے یا مفتیان اور فقہا احکام اسلام کی تعلیم دیا کرتے تھے، یا اسی طریقے سے صحابہ کرام اور ان کے شاگردان باصفا
ताबईन और हजरत तबा ताबईन उम्मत के लोगों की रहनुमाई का इंतजाम किया करते थे, या इसी तरीके से बाद के अदवार में जब इंसानियत तरक्की पर पहुंची, तामीरात और इस तरीके से दूसरी टेक्नोलॉजियां आम हुई, तो मदरसे के लिए दारुल इकामा का सिस्टम राइज हुआ, मदरसे के लिए हॉस्टल का सिस्टम राइज हुआ, दरगाहों में तालीम के साथ साथ क़ियाम व ताम का इंतजाम हुआ। ये तमाम शक्लें जो दारे अरकम से चली, असहाबे सुफा से शुरू हुई और इस तरीके से हमारे और आपके जमाने तक मदरसा तालीम और सिस्टम की शक्ल में, मदारिस इस्लामिया की शक्ल में मौजूद है। ये तमाम के तमाम मदारिस इस्लामिया की वो बुनियादें हैं, वो तालीम गाहें और दरसगाहें और उसके नमूने हैं जो तारीख के सफहात में मौजूद हैं। हमारे मुल्क बड़े सभीर में, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में मियाँ साहेब का वो दरसगाह, मियाँ साहेब की वो तालीम गाह, मियाँ सैयद नज़ीर हुसैन मुहाद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की वो तालीमी दरसगाह जिसे मदरसा नज़ीरिया के नाम से जाना जाता है, आज भी वो दिल्ली के अंदर मौजूद है। या इसी तरीके से मौलाना अब्दुल वहाब साहब, मौलाना इब्राहिम साहब आरवी रहमतुल्लाह अलैह का कायम करता मदरसा, मदरसा अहमदिया सल्फिया आरा हो, या इसी तरीके से अहमदिया सल्फिया दरभंगा हो, या इसी तरीके से आज़ादी से पहले हमारी और आपकी जमात की आबरू दारुल हदीस रहमानिया देहरी हो, या इसी तरीके से मुल्क के तूलो अर्ज में पाए जाने वाले वो तालीम गाहें हों, वो इदारे हों, वो दीनी मराकिज हों, वो दरसगाहें हों जहाँ पर ये असातिज़ा, ये उलमा, ये दुआत मदारिस में पढ़ाने वाले ये लोग चटाइयों पर बैठ करके, बोरियों पर बैठ करके, फर्शगाहों पर बैठ करके दीन की तालीम क़ाल अल्लाह और क़ाल रसूल की सदाएं बुलंद करते हैं। ये तमाम के तमाम मदारिस का, मदारिस के वजूद का और उसकी तारीख का वो सुनहरा हिस्सा है जो तारीख के सफहात पर मौजूद है और आज भी हमारे और आपके जिदो पेश इनकी मिसालें और इनके नमूने पाए जाते हैं। कौमी यकजहती जो हमारे उनवान का एक खास हिस्सा है, कौमी यकजहती का मतलब ये होता है कि एक मुल्क में, एक सोसाइटी में रहने वाले तमाम बिरादरान, तमाम कौमियत और मुल्क के तमाम बाशिंदों के साथ कोई तमीज न की जाए, उन लोगों के दरमियान इत्तेहाद और इत्तेफाक का माहौल कायम किया जाए और एक खैर सगाली का, एक यकजहती का ऐसा उन्वान पैदा किया जाए, एक ऐसी जोश लगाई जाए जिसके जरिए से समाज के लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हो। ये कौमी यकजहती जो हमारे और आपके इस मुल्क हिंदुस्तान का, उसके आईन का, उसके दस्तूर का एक हिस्सा है। दरअसल कायनात के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दरसगाहे नबुव्वत का वो प्यारा पैगाम है, वो सुनहरा उनवान है जिसे अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दारे अरकम से, सफा पहाड़ी से और मस्जिद नबी में असहाबे सुफा के चबूतरे से बुलंद किया था, जहाँ नफरत की कोई तालीम नहीं दी जाती थी, जहाँ भेदभाव की कोई तालीम नहीं दी जाती थी, जहाँ ऊंच नीच की कोई तालीम नहीं दी जाती थी, तमाम ऊंचा और नीच को खत्म करके, तमाम भेदभाव को खत्म करके और इंसानियत को नुकसान पहुंचाने वाले, इंसानियत को मिटाने वाले, इंसानी कदरों को पामाल करने वाले तमाम चीजों को खत्म करके मदारिस के अंदर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरसगाहों में इसी कौमी यकजहती की, इसी खैर सगाली की रूह को बेदार किया जाता था और आज भी मदारिस इसी का उनवान है और इसकी सुनहरी मिसालें हैं। मैं सिर्फ दो छोटी सी मिसालें देकर के अपनी बात को खत्म कर रहा हूँ। मदारिस से फारिग होने वाले उलमा की एक बहुत बड़ी तादाद है, आजादी से पहले एक बहुत बड़ा नाम है मौलाना सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह, मुनादिल इस्लाम फातिह कादियान मौलाना सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह इसी मदरसा के प्रोडक्ट थे। एक जलसे में एक दुश्मन ने आपके ऊपर जानलेवा हमला कर दिया, अटैक कर दिया, मौलाना अस्पताल में चले गए और दुश्मन मुजरिम पुलिस की कैद में चला गया।
मौलाना सरवल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह जब शिफायाब होकर के अपने घर आए तो उन्हें पता चला कि मेरे जान का दुश्मन मुझ पर अटैक करने वाला मुजरिम जेल में बंद है, उसके घर के लोग रोजी रोटी के लिए तरस रहे हैं। अल्लाह की कसम है, मदारिस की तारीख, मदारिस से फारिग होने वाले उलमा की तारीख और उसकी तर्जमानी करने वाले हमारे उलमा की सुनहरी तारीख इस बात की गवाह है। मौलाना सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह रोजाना उसके घर पर राशन चावल खाने के लिए गजा लेकर के जाते थे जब तक कि वो दुश्मन जेल से छूट करके नहीं आ गया। ये मदारिस की तालीम है, ये मदारिस का नमूना है, वहां के फारिगीन का, वहां से तरबियत पाने वाले उलमा का नमूना है। दूसरी और आखिरी मिसाल आजादी के बाद अभी 2008 में वफात पाने वाले मुजाहिद आजादी हजरत मौलाना अब्दुल कय्यूम साहब रहमानी रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता है। उनका एक छोटा सा वाकया है। आप एक जलसे में गए, जलसे से लौट करके जब अपने गांव आए, जलसे से लौट करके जब अपने गांव वापिस आए तो गांव में एक मजदूर किस्म का आदमी शहद लेकर के बेच रहा, शहद फरोख कर रहा था। पूरे गांव में उसने चक्कर लगाया, शहद में शक्कर की मिलावट की वजह से जो बेईमानी या जो कच्चा और खोखला धंधा चलता है लोग उसको खरीदने के लिए तैयार नहीं हुए। जब पूरे गांव में घूम करके दोबारा से वो मौलाना के पास आया तो मौलाना ने पूछा, क्या हुआ, तुम्हारे शहद को किसी ने नहीं खरीदा? कहा, मौलाना मेरे शहद को किसी ने नहीं खरीदा, कोई आग लगा करके चेक कर रहा है, कोई कागज पे डाल करके चेक कर रहा है, अपने अपने तरीके से उसकी असलियत का सब पता लगा रहे हैं। मौलाना ने कहा, तुम्हारा शहद कितना है? जितना शहद है अपने घर से एक बर्तन मंगाया और उस बर्तन में सारा शहद खरीद लिया। पूछा, कितनी कीमत है? उस गरीब ने कितनी कीमत बताई? मौलाना ने पूरी कीमत उसकी दे दी। जब घर के अंदर शहद लेकर के पहुंचे तो बीवी ने कहा, बच्चों ने कहा कि अब्बा इतने शहद की हमें जरूरत नहीं है। मौलाना अब्दुल कय्यूम रहमानी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, बेटा घर के लोगों, ये गरीब आदमी दिन भर गली कूचों में घूम करके दो रोटी हासिल करने के लिए, अपने बच्चों का पेट पालने के लिए दिन भर शहद को बेचने की मशक्कत कर रहा था, शहद को किसी ने नहीं खरीदा, मैंने इसलिए खरीद लिया है और उसे पैसा दे दिया है कि कम से कम उसके घर में आज चूल्हा जल सके, शाम के खाने का इंतजाम हो सके। ये हमारे उलमा का, मदारिस के फारिगीन का, मदारिस के प्रोजेक्ट का, वहां पढ़ने और पढ़ाने वालों का, असातिज़ा का वो सुनहरा किरदार था और है आज के जमाने में जो हमारे और आपके दरमियान मौजूद है। इसलिए मेरे दीनी भाई और दोस्तों, हमें और आपको चाहिए कि हम मदारिस के इस सुनहरे अदवार को, इस सुनहरी तारीख को पढ़ें और कौमी यकजहती के हवाले से मदारिस ने जो रोल अदा किया है इंसानियत को जगाने का, इंसानी कदरों को बेदार करने का और इंसानियत नवाजी का, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्स था, उसे पहचाने और उसे समाज के अंदर आम करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को मदारिस के इस हसीन तारीख को, हसीन किरदार को पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।